वेलकम बैक टू माई चैनल। तो आप लोग को याद होगा कि मैंने पहली वाली अपनी इससे पिछली वाली वीडियो में बोला था कि मेरी 3 मई को एक न्यू वीडियो आने वाली है अबाउट अनबॉक्सिंग। बट वो जो पार्सल है वो 3 मई से पहले आ चुका है, तो मैं आज ही आपको दिखा देती हूँ कि वो आया क्या है। तो मैंने मंगाया है अपनी डेस्क के लिए एक ऑर्गेनाइज़र। आप लोगों ने मेरी डेस्क देख ली होगी पिछली वाली वीडियो में, तो मैं ना उसको ऑर्गेनाइज़ करने वाली हूँ। बट मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं ऑर्गेनाइज़ क्या करने वाली हूँ। पहली बात तो ये, तो ना मेरा ना ये वाला जो सेक्शन है जिसमें मेरा स्किन केयर रखा है वो मैं इसमें डाल दूँगी। एंड अगर कुछ सामान बचेगा तो वो मैं लाइक इसी में रख दूँगी, पर वो दूसरी जगह पर रखूँगी। तो चलो उससे पहले हम इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। ये मेरी मम्मा ने पार्सल लिया था तो उन्होंने पहले ही अनबॉक्स कर लिया है, तो बस मेरे को इसकी पन्नी निकालनी थी। तो ये कुछ इस तरीके का आया है एंड इसमें ये एक डोर है जो कि निकल गई है, बट मैं आपको दिखाती हूँ वाला लगा के। ये कुछ इस तरीके से खुलती है एंड इसमें कुछ ये कंपार्टमेंट्स है, कुछ 2 बड़े कंपार्टमेंट्स हैं एंड कुछ छोटे छोटे कंपार्टमेंट्स हैं। तो चलो शुरू करते हैं। और हाँ, मैंने ऐसे 2 मंगाए थे, एक ही वाला है एंड एक ही वाला है, मतलब इसमें भी ये वाला ड्रॉर है। बट एक मेरी मम्मा ने अपने लिए मंगाया था और एक मैंने अपने लिए मंगाया था, तो मेरे वाला चलो शुरू करते हैं। गाइस, मैंने अपनी डेस्क कर दिया, मैं आपको दिखाती हूँ। सो ये है मेरी छोटी सी वैनिटी, जिसमें है ये स्किन केयर के प्रोडक्ट्स, मतलब स्किन केयर नहीं है, इसमें मेरा मॉइस्चराइज़र ही है, इसमें जो स्किन केयर है। एंड यहाँ पे सारी लिप ग्लॉसेस, माई सनस्क्रीन्स के पैच, माई फाउंडेशन एंड ऑन माई लिप्स एंड एवरीथिंग। तो अगर आप लोग को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को कर देंगे सब्सक्राइब और वीडियो को कर देंगे लाइक। बाय बाय।